हेलो एवरीवन, आई होप यू आर डूइंग वेल। गुड मॉर्निंग। सो टुडेज डेट इज 9th Feb 2024 एंड वेलकम टू आवर हिंदू एनालिसिस, करंट अफेयर एनालिसिस फ्रॉम इनिशिएटिव ऑफ यूपीएससी एस्पिरेंट्स कम्युनिटी। फाइन, तो हम आज का यू नो वी हैव चेंज्ड आवर अप्रोच लिटिल बिट। इंस्टेड ऑफ डिस्कसिंग होल हिंदू, वी विल डिस्कस द इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स इन हिंदू, इन इंडियन एक्सप्रेस, इंडिया टुडे, टाइम्स ऑफ इंडिया। ओके, तो आज की जो करंट अफेयर्स की 9th Feb 2024 जो करंट अफेयर्स की एनालिसिस इंडेक्स रहेगी ना, वो द हिंदू पेपर से रहेगा। पहला आर्टिकल CRISPR-Cas9 जो कि साइंस सेक्शन से आया है, ठीक है। दूसरा आर्टिकल डिस्कस करेंगे हम आइसलैंड वॉल्केनो इरप्शन के बारे में। तीसरा इंडिया म्यांमार फ्री मूवमेंट रेजिम के बारे में। फोर्थ जो आर्टिकल डिस्कस करेंगे वो हम करेंगे पॉपुलेशन कमेटी, ये एडिटोरियल से है हिंदू के, ठीक है। और इंडियन एक्सप्रेस से हम आज डिस्कस करेंगे NDA, जो बीजेपी गवर्नमेंट है उसने एक वाइट पेपर रखा था पार्लियामेंट में, ये इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्लेन्ड वाले सेक्शन में आया है, एक्सप्लेन्ड जो पेज होता है ना वहाँ पे। ओके, सो लेट्स मूव ऑन टू अवर फर्स्ट आर्टिकल फ्रॉम द हिंदू विच इज CRISPR-Cas9। ओके, CRISPR-Cas9 थेरेपी का यूज करने में कुछ एथिकल चीजें भी कंसिडर करनी चाहिए साइंटिस्ट को या डॉक्टर्स को, ठीक है, उस बारे में ये आर्टिकल है। फाइन, तो आर्टिकल को समराइज करने के लिए एक वीडियो बनाई गई है विजुअल्स के फॉर्म में, तो पहले आप उस वीडियो को वॉच करिए, उसके बाद ये आर्टिकल मैं आपको समराइज कर दूंगा। फाइन, तो वॉच द वीडियो। हैव यू एवर वंडर्ड इफ इन आवर पर्स्यूट ऑफ साइंटिफिक एडवांसमेंट वी माइट क्रॉस एथिकल बाउंड्रीज? टुडे वी डाइव इनटू द वर्ल्ड ऑफ CRISPR टेक्नोलॉजी एंड द मॉरल क्वेश्चंस इट रेजेस। CRISPR or clustered regularly interspaced short palindromic repeats is a feature of the bacterial immune system. Essentially, it's a molecular memory bank storing snippets of viral genetic material. If the bacteria is attacked again, it recognizes the virus and annihilates it. It's a clever little system, and it's been adapted by researchers to cut, delete, or add DNA sequences with pinpoint accuracy. This opens up a wealth of possibilities, from treating genetic disorders to developing drought-resistant plants to even attempting de-extinction projects. Yes, you heard that right. We could potentially bring back the woolly mammoth or the dodo. But as we push the boundaries of what's scientifically possible, we need to consider the ethics. As we venture deeper into this scientific frontier, the question we need to ask ourselves is, just because we can, does it mean we should? The power of CRISPR technology is undeniable. It can revolutionize the world as we know it. But with great power comes great responsibility. Let's unpack this a bit. Imagine a world where we can treat genetic disorders at their root. Sickle cell anemia, cystic fibrosis, even some forms of cancer could be a thing of the past. It's not just about human health either. CRISPR could help us develop drought-resistant crops, making food more plentiful and accessible. Scientists are even considering using this technology to bring extinct species back to life. Yes, we're talking about de-extinction, but it's not all sunshine and daisies. There are still many unknowns. We're not entirely sure what the long-term effects could be, both on individuals and on our delicate ecosystems. And then there's the question of who gets to decide what changes are made. While the possibilities seem endless, it's crucial to remember that the science is still young. How we use it must be carefully considered. The question isn't whether CRISPR technology is a breakthrough. It's about how we navigate the ethical minefield it presents. The power of CRISPR to edit genes at will is undoubtedly a scientific triumph, yet it also raises a plethora of ethical questions. Should we be allowed to manipulate the genetic makeup of an organism, particularly humans? If so, where do we draw the line? These are questions that we must grapple with as we delve further into the realm of genetic engineering. Guiding this journey is an existing legal and regulatory framework. In India, for instance, the new Drugs and Clinical Trials Rules of 2019 classify gene therapy products developed through CRISPR as new drugs.
necessitating a rigorous approval process. Furthermore, all biomedical and health research must adhere to the ICMR. ओके, यू हैव वॉच द वीडियो. ठीक है, अब आर्टिकल में क्या दिया गया है, लेट मी समराइज. ठीक है, आर्टिकल इज टॉकिंग अबाउट, आर्टिकल इज टॉकिंग अबाउट क्रिस्पर कैस 9. ठीक है, क्रिस्पर का फुल फॉर्म क्या है? क्लिस्टर्ड रेगुलरली इंटरस्पेस्ड शॉर्ट पैलेंड्रोमिक रिपीट्स. ठीक है, एक फीचर है जो कि यूज होता है जीन एडिटिंग में. ठीक है, जीन एडिटिंग में यूज होता है. इन सिंपल वर्ड्स, यहाँ पे देखिए आप. ठीक है, यहाँ पे देखिए, ये आपका क्रोमोसोम है. ठीक है, ये आपका सेल है. ठीक है, आपकी बॉडी के सेल में से, न्यूक्लियस में से क्रोमोसोम निकाल के उसका डीएनए निकाला. ठीक है, अब आपको डीएनए में डिलीशन करना है या किसी पार्ट का इंसर्शन करना है, तो उसके लिए जो टेक्निक यूज होती है ना, उसको हम कहते हैं क्रिस्पर कैस 9. ठीक है, क्लियर है आपको क्रिस्पर कैस 9 क्यों यूज होता है? फाइन, तो इट इज यूज फॉर जीनोम एडिटिंग. टारगेटेड चेंजेस आर मेड इन ऑर्गेनिजम्स जीनोम. ठीक है, टारगेटेड चेंजेस मतलब डिलीट करना है या इंसर्ट करना है. ठीक है, तो हाउ दिस क्रिस्पर कैस 9 इज यूज्ड? बेसिकली साइंटिस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल प्रिपेयर अ गाइड सीक्वेंस. गाइड सीक्वेंस इज नथिंग बट आरएनए. ठीक है, जैसे कोरोना की वैक्सीन में एमआरएनए वैक्सीन बनाई थी ना, वैसे ही साइंटिस्ट आरएनए प्रिपेयर करते हैं जिसको हम गाइड सीक्वेंस बोलते हैं. ठीक है, फिर ये आरएनए क्या किया जाता है, आरएनए को कैस 9 प्रोटीन, ठीक है, कैस 9 प्रोटीन के साथ बाइंड किया जाता है. दिस इज कैस 9 प्रोटीन ना, दिस वन. ठीक है, फिर उसको जिस ऑर्गेनिज्म में जिसका जीनोम, जिसका डीएनए को एडिट करना है ना, उसको उसमें इम्प्लांट किया जाता है. ठीक है, क्रिस्पर कैस 9 में एमआरएनए है जो गाइड सीक्वेंस है. ठीक है, उसके अंदर डीएनए को इम्प्लांट करके जीन एडिटिंग करवाई जाती है. तो क्या होता है, दिस एमआरएनए एंड दिस कैस 9 प्रोटीन, ये कट कर देता है डीएनए को एट अ स्पेसिफिक पोजीशन गाइडेड बाय आरएनए. ठीक है, आरएनए के द्वारा गाइड किया जाता है. तो ये कैस 9 जो प्रोटीन है, ये कट कर देता है डीएनए को, डबल स्ट्रैंड को कट करके. अगर आपको न्यू इंसर्ट करना है तो न्यू पीस आप लाके यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो. ठीक है, प्रोसेस क्लियर है? इतना डिटेलिंग में नहीं जाना है हमें, बिकॉज इट्स टेक्निकल. आई होप यू हैव वॉच्ड द वीडियो. ठीक है, एवरीथिंग इज क्लियर हाउ इट वर्क्स. अब प्रॉब्लम क्या आ रही है कि, ठीक है, यहाँ पे मैकेनिज्म आपको समझ में आ गया. अब क्या है कि इसको रिसर्चर्स यूज कर रहे हैं किसके लिए, ड्रॉट रेसिस्टेंट क्रॉप बनाने के लिए, जिसको हम कहते हैं ना जीन, जीएम क्रॉप्स, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, वो क्रिस्पर कैस 9 टेक्नोलॉजी के बेसिस पे ही बनाए जाते हैं. फाइन, उसके बाद इसको यूज करते हैं हम, यू नो, जीन एडिटिंग में, प्रिसाइस लोकेशन जेनेटिक डिसऑर्डर को ट्रीट करने में. फाइन, उसमें से एक जो सबसे बड़ी बीमारी ट्रीट होती है, उसका नाम है, यहाँ पे देखिए आप, उसका नाम है सिकल सेल अनीमिया. ठीक है, ये एक हेरिटेड, ठीक है, इनहेरिट की जाती है ये बीमारी, ये जीन जेनेटिक बीमारी है. इसमें क्या होता है कि जो आपके रेड ब्लड सेल्स है ना, रेड ब्लड सेल्स नॉर्मली स्फेरिकल शेप में होते हैं, तो जिसको सिकल सेल अनीमिया होता है ना, उसके रेड ब्लड सेल्स सिकल फॉर्म में हो जाते हैं, लाइक दिस. ठीक है, तो इसमें उनकी हीमोग्लोबिन होल्डिंग कैपेसिटी कम हो जाती है, इसलिए वो हार्मफुल होते हैं. ठीक है, तो ये सिकल सेल अनीमिया जो है ना, ये एक जेनेटिक डिसीज है. तो इस जेनेटिक डिसीज को हम क्रिस्पर कैस 9 से, ठीक है, जीन को एडिट करके हम इसको ठीक कर सकते हैं. फाइन, ठीक है, इसका एक ये यूज मिल गया. इंडिया में ये सिकल सेल अनीमिया जो है ना, ये बहुत ही ज़्यादा प्रीडोमिनेंटली सीन कहाँ होता है, एसटीज और एससीज में. मेजोरिटी ऑफ एससी एंड एसटी पॉपुलेशन इज सफरिंग फ्रॉम सिकल सेल अनीमिया. ठीक है, लेकिन अब फाइन, इसका यूसेज भी अच्छा है, क्रिस्पर कैस 9 टेक्नोलॉजी भी अच्छी है, लेकिन प्रॉब्लम क्या आ रही है कि इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई है. इसकी कॉस्ट चली जाती है $2.2 million पर पेशेंट, ठीक है, टू ट्रीट सिकल सेल अनीमिया. अब भाई, इंडियंस इतने पुअर हैं, उसमें खासकर एस टी एस सीज, दे कांट अफोर्ड दिस कॉस्ट ना, दे आर नॉट एबल टू पे दिस मच हाई अमाउंट ऑफ कॉस्ट फॉर देयर ट्रीटमेंट. ठीक है, तो उसके रीच के बाहर से चली, क्रिस्पर कैस 9 इज नॉट इन द रीच ऑफ एस सी एंड एस टी पॉपुलेशन ऑफ इंडिया. ठीक है, उसके बाद एक तो वो ट्राइबल पॉपुलेशन जो है, ठीक है,
कोई जनरल पॉपुलेशन दिल्ली मुंबई की इफेक्टेड होती तो हो सकता है वो ट्रीट करवा सकते हैं, बट ट्राइबल पॉपुलेशन आर ऑलरेडी वेरी स्कार्स इन देयर हेल्थ केयर, ठीक है, ट्रीटमेंट्स, और उनके पास पैसे भी नहीं होते कि वो इतना अपना ट्रीटमेंट करवा सकें. फाइन, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने स्टेप इन किया, उन्होंने एक सिकल सेल एनीमिया एलिमिनेशन मिशन लॉन्च किया था 1 जुलाई 2023 को. ठीक है, उसमें एम क्या था गवर्नमेंट का कि एग्जिस्टिंग जो हेल्थ केयर सिस्टम है उनको इम्प्रूव करना है कि ताकि क्रिस्पर कैस नाइन जैसी टेक्नोलॉजी का इंडिया में हम यूज़ कर सकें कॉस्ट इफेक्टिव वे में. ठीक है, प्राइमरी सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ केयर को इम्प्रूव करना है. ठीक है, फाइन, गवर्नमेंट ने क्या मेजर्स लिया. उसके बाद इंडियन रेगुलेशंस क्या है जीन एडिटिंग थेरेपी से रिलेटेड. देखो, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस फॉर क्रिस्पर रिसर्च इज गवर्न्ड बाय एग्जिस्टिंग लीगल एंड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क्स. कौन से लीगल और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क्स हैं? द न्यू ड्रग्स एंड क्लिनिकल ट्रायल्स रूल्स 2019 गवर्न करता है क्रिस्पर कैस 9 की रिसर्च को इंडिया में. क्लियर है? फिर उसके बाद क्रिस्पर को न्यू ड्रग अगर घोषित करना है, ठीक है, क्रिस्पर जिसमें टेक्नोलॉजी क्रिस्पर जैसी टेक्नोलॉजी यूज हुई है, इफ यू वॉन्ट टू यू नो डेवलप और डिक्लेयर अ न्यू ड्रग विच यूजेस क्रिस्पर टेक्नोलॉजी, तो उसको आपको अप्रूव करवाना पड़ेगा सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन से, CDSCO. ठीक है, फिर इसके बाद वो रिव्यू किया जाएगा किससे? जेनेटिक मैनिपुलेशन रिव्यू कमेटी से, ठीक है, RCGM से. उसके बाद उसको फाइनली अप्रूवल देगी जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी. ये जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी ही, ठीक है, अप्रूव करती है GM क्रॉप्स को भी. फाइन, रेगुलेशन क्लियर है आपको इंडिया में क्या है. अब देखो, क्रिस्पर कैस 9 में एथिकल डिलेमास क्या है, ठीक है, एथिकल कंसर्न क्या है वो देख लेते हैं. एथिकल कंसर्न इन दिस इज दैट, देखो, जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी हैज रेज्ड कंसर्न रिगार्डिंग इट बिकमिंग अ कमोडिटी ऑफ वेल्दी पर्सन्स. मतलब जो बहुत ही पैसे वाले लोग हैं ना, उनका ये एक तरीके का कमोडिटी बना जा रहा है, क्योंकि दे कैन ओनली अफोर्ड. ठीक है, तो उनके बच्चों का ट्रीटमेंट तो हो जाता है, ठीक है, उनके बच्चों जाता है, बट पुअर आर लैगिंग बिहाइंड. ठीक है, पुअर को इतनी ट्रीटमेंट नहीं मिल पाती है बिकॉज ऑफ इट्स हाई कॉस्ट. ठीक है, एक ये एथिकल डिलेमा है. दूसरा एथिकल डिलेमा क्या है कि क्रिस्पर एक टूल है, ठीक है, टूल है, उसको कोई मतलब नहीं है कि ह्यूमंस उसको कहाँ यूटिलाइज कर रहे हैं. ठीक है, तो इट कुड बी डिजास्टर एज वेल एंड इट कुड बी अ प्रॉफिटेबल एज वेल. तो इसमें साइंटिस्ट को एथिक्स को इन्वॉल्व करके सोसाइटल एक्सेप्टेंस लेवल पे इस टेक्नोलॉजी को लेके आना है, ताकि टेक्नोलॉजी को आप एथिक्स के साथ जोड़ दें और फिर आप इसका प्रॉफिटेबली यूज कर पाएं. फाइन, आर्टिकल इज क्लियर, ठीक है, स्टोरी इज क्लियर, फाइन, ओके. जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो है कि वॉल्केनो रेप्ट हुआ है आइसलैंड में, ठीक है, और ये पिछले दिसंबर में से लेके अभी तक तीसरी बार है कि रेप्ट हुआ है. ठीक है, फाइन. सो वॉल्केनो इन साउथ वेस्टर्न आइसलैंड इरप्टेड ऑन थर्सडे, ठीक है, थर्ड टाइम सिंस डिसंबर. एंड इन विच सिटी इट हैज इरप्टेड? इट हैज इरप्टेड इन ग्रैंडविक. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस सिटी फॉर योर प्रिलिम्स, ग्रैंडविक. और मेंस के लिए आप इंट्रो के लिए यूज कर सकते हैं कि रिसेंटली वॉल्केनो हैज इरप्टेड इन आइसलैंड. फाइन, सो वॉल्केनो और आइसलैंड का जो ये वॉल्केनो इरप्ट हुआ है, इसकी पूरा टेक्निकल चीजों को समराइज करने के लिए वी हैव क्रिएटेड अ वीडियो. सो यू नीड टू वॉच इट, जस्ट वॉच इट. फाइन. Have you ever wondered what it's like when a volcano erupts? It's not as spontaneous as it might seem. In fact, the Earth gives us warning signs. Increased seismic activity is one of the most significant precursors. We're talking about tremors, thousands of them shaking the ground in a rhythmic dance of the Earth's crust. Just like an orchestra tuning before a grand symphony, the southwestern Iceland volcano experienced around 17,000 earthquakes in a single week before it erupted. Imagine that, 17,000 signals from the Earth, like its own Morse code, telling us something monumental was about to happen. And then there's the intrusion of magma into the Earth's crust. It's like the Earth is taking a deep breath, filling its lungs with molten rock and ash. This process, known as magmatic intrusion, can cause the ground to swell, crack and deform, a clear sign that the Earth is preparing to exhale in a fiery display of its raw, untamed power. As the Earth trembles and the ground cracks, the anticipation builds, leading us to the moment of eruption. Then, with a burst of energy, the volcano awakens. In the heart of southwestern Iceland, it roars to life, breaking the silence with its explosive power. A primal force, it sends a shockwave of energy through the earth,
a herald of the spectacle to come. From its depths, it expels a plume of ash and gas, a fiery testament to the raw power that lies beneath our feet. The eruption is a process of intense heat and pressure, with molten rock forced upwards through cracks in the Earth's crust. This magma, once it breaches the surface, becomes lava, flowing like a river of fire. For the volcano in question, the lava takes a westward path, its relentless advance a testament to the unstoppable force of nature. Yet, despite its destructive potential, this eruption poses no immediate threat to the nearby town of Grindavik. It's a spectacle rather than a catastrophe, a chance for us to witness the Earth's inner workings in all their terrifying beauty. As the eruption reaches its climax, the sky becomes a canvas for the volcano's artistic flair. Jets of fiery lava are thrown high into the air, their glow illuminating the night, their paths tracing arcs of brilliant light against the darkness. The sky is filled with jets of fiery lava, painting a dramatic picture that leaves spectators in awe. When the spectacle subsides, what remains is a transformed landscape. In the aftermath of a volcanic eruption, the immediate vicinity is altered dramatically. Ash blankets the land while lava cools and solidifies, creating new geological formations. The disruption doesn't end there. Often, nearby areas must be evacuated for safety, as was the case with the recent eruption in southwestern Iceland. The Blue Lagoon Spa, a significant tourist magnet, was evacuated as a precaution. This precautionary measure, while necessary, has a ripple effect on the local economy, particularly in a region that relies heavily on tourism. Volcanoes, while fascinating, can pose significant challenges to local communities and ecosystems. The impact of an eruption extends well beyond the immediate spectacle. It is a stark reminder of the ongoing monitoring and vigilance required in these volatile regions. Authorities continue to keep a wary eye on the situation, ensuring the safety of residents and tourists alike. In the wake of an eruption, we're reminded of the formidable force of nature and the delicate balance that exists between us and our planet. Okay, uske baad jo next article hume padhna hai wo hai Center to Scrap Free Movement Regime with Myanmar, says Home Ministry. Theek hai, ye article kya hai? Let's begin. Yeah, so I have made a video on this, jo aapko basics clear karwati hai. Just watch a video of 3 minutes. Uske baad hum discuss karenge isko. ठीक है, मैं आपको जस्ट दे दूंगा, समरी दे दूंगा, वीडियो के दरमियान ही आपको पूरा आर्टिकल क्लियर हो जाएगा. ठीक है, ओके. हैव यू एवर पोंडर्ड द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ बॉर्डर्स एंड द कॉन्फ्लिक्ट्स दे कैन इग्नाइट. इन द अर्ली 19th सेंचुरी, द ट्रीटी ऑफ यांडाबू इन 1826 फैशन्ड द मॉडर्न डे बॉर्डर बिटवीन इंडिया एंड म्यांमार. दिस सीमिंगली आर्बिट्री लाइन ऑन अ मैप हैड प्रोफाउंड कॉन्सिक्वेंसेस फॉर द पीपल लिविंग देयर. इट डिवाइडेड कम्युनिटीज ऑफ द सेम एथनिसिटी एंड कल्चर. The Nagas of Nagaland and Manipur, along with the Kuki-Chin Mizo communities of Manipur and Mizoram, found themselves split between two nations, without their consent. Imagine waking up one day to find a border running through your backyard, your community, your identity. These invisible lines, drawn in the corridors of power, shaped the lives of thousands, dictating who they could visit, where they could work, and even who they were in the eyes of the world. This historical backdrop sets the stage for the contemporary issues we face today. Now, what if I told you that people living on either side of this border could travel up to 16 kilometers into each other's country without a visa? Yes, you heard that right. Introduced in the year 2018, the Free Movement Regime, or FMR, was a part of the Narendra Modi government's Act East policy. This policy aimed at improving relations with the nations of Southeast Asia. But its implementation saw an almost year-long delay, primarily due to the Rohingya refugee crisis that began in August 2017. The FMR allowed border residents to venture up to 16 kilometers into the neighboring country without requiring a visa. All they needed was a border pass, valid for a year, which permitted them to stay in the other country for about 2 weeks per visit. But this cross-border freedom, however, has not been without its problems. Could a policy aimed at fostering unity and cooperation also be a breeding ground for conflict and crime?
It's a question many are asking as we delve into the challenges posed by the free movement regime. Security forces have been wrestling for decades with extremist groups conducting hit-and-run operations from concealed bases in the Chin and Sargang regions of Myanmar. The ease of cross-border movement, even before the FMR was established, was often flagged for promoting drug trafficking and the illegal export of wildlife body parts. In May of 2023, a conflict erupted between the majority Maitai and the tribal Kukizo communities in Manipur, a conflict directly linked to the free movement of Myanmar nationals into India. It's a stark reminder that policies designed to bridge gaps can sometimes widen them instead. In light of these challenges, the FMR is now under reconsideration. So, what happens when borders, once permeable, begin to close up again? With the onset of the COVID-19 pandemic, the free movement regime was suspended in April of 2020. This suspension was extended following the military coup in Myanmar in February of 2021. The changing political landscape has had dire consequences. The civil war in Myanmar forced an estimated 40,000 people into Mizoram, a state that welcomed them due to their ethnic affiliation. However, not all regions were as welcoming. The Manipur government, for instance, staunchly opposed the FMR. In September 2023, Manipur's chief minister, Nongthombam Biren Singh, attributed ethnic violence in the state to the free movement of Myanmar nationals into India and urged the Ministry of Home Affairs to put an end to the FMR. As we can see, the India-Myanmar border issue is a complex web of historical ties, current political situations, and future uncertainties. Borders may be lines on a map, but they are also lines that connect and divide people, cultures, and nations. We've explored the historical context of the India-Myanmar border, the introduction and challenges of the free movement regime, and the current situation. We've seen how policies like the FMR can have unintended consequences, impacting security, migration, and inter-ethnic relations. As we continue to grapple with these issues, let us remember that at the heart of the matter are people, their lives, and their homes. हुआ है, मैं जस्ट दे देता हूँ, समरी दे देता हूँ। होम मिनिस्ट्री ने रिकमेंड किया है कि आप सस्पेंड करो फ्री मूवमेंट रजीम को। अब ये फ्री मूवमेंट रजीम क्या होती है? ये रजीम ये होती है कि जो ट्राइब मेंबर्स हैं और जो सिटीजन है इंडिया या म्यांमार के, ठीक है, हु रिसाइड विद इन 16 किलोमीटर ऑफ बॉर्डर ऑन आइदर साइड, मतलब इंडिया जो म्यांमार का बॉर्डर है ना, उसके जो 16 किलोमीटर, ये इंडिया म्यांमार का बॉर्डर है, ठीक है, इसके 16 किलोमीटर इंडिया की साइड और 16 किलोमीटर म्यांमार की साइड जो लोग रह रहे हैं ना, वो क्रॉस कर सकते हैं बॉर्डर विदाउट वीजा, ठीक है, किससे? बॉर्डर पास को दिखा के। बॉर्डर पास वैलिड होता है एक साल के लिए और वो म्यांमार में या कोई म्यांमार का इंडिया में स्टे कर सकता है 2 वीक तक, ठीक है, पर विजिट। फाइन, ये फ्रीडम, ठीक है, फ्री मूवमेंट रजीम है। फाइन, इसको ही होम मिनिस्ट्री ने कहा है कि इसको आप इमीडिएटली सस्पेंड करिए, ठीक है। और ये 1968 में 40 किलोमीटर था, फिर उसको 2004 में कर दिया गया, सॉरी 16 किलोमीटर। फाइन, अच्छा, इसको सस्पेंड करने के लिए क्यों कहा है? देखो, एक चीज जो प्रिलिम्स के लिए याद रखनी है कि इंडिया म्यांमार बॉर्डर जो है ना, कौन से स्टेट शेयर करते हैं? अरुणाचल प्रदेश शेयर करता है, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, ठीक है, ये सारे स्टेट्स म्यांमार के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। फाइन, उसके बाद इसके सेवरल ड्रॉबैक्स हैं, ठीक है, FMR के फ्री मूवमेंट रजीम के जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं उन्होंने बताया कि इसके बहुत सारे ड्रॉबैक हैं, इसलिए होम मिनिस्ट्री ने इसको सस्पेंड करने के लिए कहा है। क्या ड्रॉबैक्स हैं? देखो, एक तो कोई स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट नहीं है जो दोनों कंट्रीज रिकॉग्नाइज करती हूं, ठीक है, म्यांमार अपने बॉर्डर पास इश्यू करती है, इंडिया अपने बॉर्डर पास इश्यू करती है, कोई एक सिंगल स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट नहीं है जो दोनों कंट्रीज रिकॉग्नाइज करती हूं, एक तो ये ड्रॉबैक है, ठीक है। दूसरा ड्रॉबैक क्या है कि जो आसाम राइफल्स हैं, ठीक है, अ सेंट्रल फोर्स इज डिप्लॉयड अलोंग द म्यांमार बॉर्डर, द इंप्लीमेंटेशन ऑफ FMR थ्रू बॉर्डर पासेस इज डन बाय द स्टेट गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, ठीक है। यहां पे समझिए आप, आसाम राइफल्स बॉर्डर को गार्ड कर रही है म्यांमार वाले, ठीक है, वो एक सेंट्रल फोर्स है सेंट्रल गवर्नमेंट की, बट जो फ्री मूवमेंट रजीम है ना, उसका जो बॉर्डर पास वगैरह है ना, उसका देखना या उसको सुपरवाइज करने का काम स्टेट गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का है। स्टेट गवर्नमेंट ऑफिशियल्स मतलब अगर अरुणाचल प्रदेश का बॉर्डर है तो अरुणाचल प्रदेश की स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, बॉर्डर पास और फ्री मूवमेंट रजीम से सारा कुछ देखेगी, नागालैंड में नागालैंड की गवर्नमेंट देखेगी। तो इससे क्या हो जाता है, इससे दोनों फोर्सेस के बीच में कंफ्यूजन हो जाती है, ठीक है। फाइन, एक ये ड्रॉबैक है, और दूसरा तीसरा ड्रॉबैक तो आपको पता है ना, इंसर्जेंसी वगैरह म्यांमार से इंडिया में होती है इन टर्म्स ऑफ फ्री मूवमेंट रजीम का फायदा उठाते हुए। फाइन, आर्टिकल क्लियर है?
डन। ठीक है, तो हमारा जो नेक्स्ट इंडेक्स में आर्टिकल था वो था चार्टिंग अ पाथ फॉर पॉपुलेशन कमेटी। ठीक है, बजट में गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि वो एक पॉपुलेशन कमेटी बनाएगी जो पॉपुलेशन की कंडीशन को स्टडी करेगा। ठीक है, तो इंटरिम बजट अनाउंस्ड हाई पावर्ड कमेटी टू एक्सटेंसिवली कंसीडर चैलेंजेस अराइजिंग फ्रॉम रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ एंड डेमोग्राफिक चेंजेस। ठीक है, वो कमेटी क्या स्टडी करेगी? रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ और उसके चैलेंजेस। ठीक है, तो ये क्यों कमेटी बनाई गई है? ऐसा राइटर एंटिसिपेट कर रहे हैं या ऐसा अनुमान लगा रहे हैं वो कि देयर विल बी फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसीज एंड स्ट्रेटेजीज टू मैनेज पॉपुलेशन ग्रोथ। इंडिया वर्ल्ड की लार्जेस्ट पॉपुलेटेड कंट्री बन चुका है एज पर यूएन। ठीक है, तो उसको मैनेज करने के लिए, पॉलिसीज बनाने के लिए, पॉपुलेशन को मैनेज करने के लिए, तो उसके लिए ये हाई पावर्ड कमेटी बनाई गई है कि वो रिकमेंडेशन दे कि पॉलिसीज क्या होनी चाहिए अभी इन टर्म्स ऑफ पॉपुलेशन। ठीक है, उसके बाद क्या है, मेन जो इश्यूज एड्रेस करेगी ये कमेटी वो होगी फैमिली प्लानिंग से रिलेटेड, मैटरनल और चाइल्ड हेल्थ से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड, एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड और सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट से रिलेटेड। ठीक है, तो आप कमेटी क्या करेगी, कमेटी विल डू अ रिगरस रिसर्च, डेटा को एनालाइज करेगी। ठीक है, डेमोग्राफिक ट्रेंड्स को पढ़ेगी। ठीक है, उसके बाद कमेटी शुड आइडेंटिफाई इमर्जिंग इश्यूज एंड इवेल्युएट द इफेक्टिवनेस ऑफ एग्जिस्टिंग इंटरवेंशंस। फाइन, ये सब स्टडी करने के बाद डाटा वगैरह कमेटी फाइनल डिसीजन देगी कि कौन से इश्यूज हैं जो पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से इमर्ज हो रहे हैं कंट्री में और उनकी इफेक्टिवनेस या उसमें क्या इंटरवेंशन की जाए कि उसको इफेक्टिवली मैनेज किया जाए। फाइन, उसके बाद पॉपुलेशन कमेटी शुड ऑल्सो फैसिलिटेट इंटरनेशनल कोलैबोरेशन, ठीक है, एंड एक्सचेंज बेस्ट प्रैक्टिसेस इन पॉपुलेशन मैनेजमेंट। पॉपुलेशन कमेटी जो है ना, वो साथ में उसका एक और पहलू हो सकता है कि वो इंटरनेशनल जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है उनको अडॉप्ट करे और बाहर की कंट्रियों से भी सीखेगी हाउ टू मैनेज अ पॉपुलेशन, जस्ट लाइक चाइना। चाइना वॉज द पॉपुलेस्ट कंट्री फॉर द लास्ट 1-2 डेकेड्स इन द वर्ल्ड। ठीक है, 2010-20 से लेके इट्स अ टॉप मोस्ट पॉपुलस कंट्री। तो वी शुड स्टडी ना हाउ चाइना अप्रोच्ड, ठीक है, पॉपुलेशन ग्रोथ, व्हाट आर द पॉलिसीज दे अडॉप्टेड। ठीक है, तो वी शुड स्टडी दैट। फाइन, तो पॉपुलेशन कमेटी क्यों बनाएगी? ठीक है, हाउ इट विल स्टडी, डेटा एनालाइज करके और उसको बाहर की प्रैक्टिसेस से भी लर्न करना चाहिए। अब पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर देख लेते हैं इंडिया की पॉपुलेशन ग्रोथ का। देखो, इंडिया की जो डेमोग्राफिक डायनेमिक्स है ना, वो सिग्निफिकेंट चेंजेस में गई है रिसेंट ईयर्स में। कैसे? जो वुमेन है ना, हैविंग फ्यूअर चिल्ड्रन, वुमेन आर नाउ ऑनवर्ड्स हैविंग फ्यूअर चिल्ड्रन इन अवर कंट्री एंड द वर्किंग एज पॉपुलेशन इज इंक्रीजिंग एंड द एल्डरली पॉपुलेशन इज राइजिंग स्टडली, देयर हैज बीन डिक्रीज इन द डिपेंडेंसी रेशियो लीडिंग टू इकोनॉमिक ग्रोथ। सिंपल तरीका समझो आप, यहां से मैं बताता हूँ फिर वहां से समझाऊंगा। देखो, यूएन के जो लेटेस्ट प्रोजेक्शन थे ना यूनाइटेड नेशन के, उन्होंने कहा था कि इंडियन पॉपुलेशन 1.46 बिलियन पहुंच जाएगी 2030 तक। ठीक है, उसके बाद जो फर्टिलिटी रेट है वो डिक्लाइन हो रहा है इंडिया में। फर्टिलिटी रेट मतलब होता है कि एक वुमेन कितने बच्चों को जन्म दे रही है, उसको फर्टिलिटी रेट कहते हैं। अगर वो पहले दो बच्चों को दे रही थी, अगर वो एक बच्चों को देने लगे ना, तो वी विल से कि फर्टिलिटी रेट डिक्लाइन हो चुका है। फाइन, तो इंडिया का जो टोटल फर्टिलिटी रेट है वो 1.73 हो जाएगा 2031-35 के बीच में। मतलब देखो, जो रिप्लेसमेंट टोटल फर्टिलिटी रेट होता है ना, टोटल फर्टिलिटी रेट होता है कि एक वुमेन अपनी लाइफ टाइम में कितने बच्चों को जन्म देती है, और रिप्लेसमेंट टोटल फर्टिलिटी रेट होता है कि कितना कंट्री को फर्टिलिटी रेट मेंटेन करना चाहिए कि उसकी पॉपुलेशन रिप्लेस होती रहे। मतलब अगर पॉपुलेशन में 10,000 लोग थे ना और उसमें से 500 लेडीज हैं, ठीक है, तो दिस 500 लेडीज शुड रिप्रोड्यूस 2 चिल्ड्रन, ठीक है, टू रिप्लेस दिस 1000 पॉपुलेशन। अगर ये 1000 की 1000 पॉपुलेशन मर जाती है ना, तो दिस 500 वुमेन शुड एटलीस्ट गिव बर्थ टू 2 चिल्ड्रंस टू रिप्लेस दिस 1000 विद अ न्यू नंबर विच इज अगेन 1000। ठीक है, तो मतलब अगर पॉपुलेशन एक बार में पूरी खत्म हो जाती है तो फर्टिलिटी रेट कितना होना चाहिए कि उस पॉपुलेशन को रिप्लेस कर सके। तो इंडिया के केस में था वो 2.1, ठीक है, 2.1 था, लेकिन 2031-35 में वो घट के हो गया 1.73। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो वुमेन है वो हैविंग फ्यूअर चिल्ड्रन, वुमेन को कम बच्चे होंगे और जो वर्किंग एज पॉपुलेशन है वो बढ़ जाएगी। ठीक है, बच्चों की पॉपुलेशन घट जाएगी और जो जवान है जो वर्किंग एज में, ठीक है, उनकी पॉपुलेशन बढ़ जाएगी और जो एल्डर्स हैं क्योंकि हेल्थ केयर भी इंप्रूव हो रही है ना, तो उनकी भी पॉपुलेशन बढ़ जाएगी। फाइन, तो इंडिया विल विटनेस अ डेमोग्राफिक ट्रांजिशन कैरेक्टराइज्ड बाय डिक्रीजिंग प्रोपोर्शन ऑफ चाइल्ड पॉपुलेशन एंड एन इंक्रीजिंग प्रोपोर्शन ऑफ वर्किंग एज पॉपुलेशन। ठीक है, क्लियर है। उसके बाद जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है ना, उसको आप तभी यूटिलाइज कर सकते हैं उसका पोटेंशियल जब आपके पास
हेल्थ, एजुकेशन और स्किल डेवलपमेंट में इन्वेस्टमेंट हो और आप इन सबको डेवलप करें अच्छी तरीके से, ठीक है? ठीक है, तभी न्यू जॉब आपको पॉपुलेशन का, अगर यू नो डेमोग्राफिक डिविडेंड का पूरा पोटेंशियल यूज करना है तो आपको न्यू जॉब्स क्रिएट करनी पड़ेंगे, ठीक है? आपको इनफॉर्मल मार्केट को फॉर्मल मार्केट से इंटीग्रेट करना पड़ेगा, आपको लेबर फोर्स जो है ना, फीमेल लेबर फोर्स, उसके पार्टिसिपेशन को इंक्रीज करना पड़ेगा, ठीक है? उसके बाद राइटर कहते हैं कि हेल्थ एंड एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट आर चैलेंजेस इन इंडिया स्टिल. पॉपुलेशन तो बढ़ रही है बट हेल्थ, एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट अभी भी चैलेंज है, बिग चैलेंज है, क्योंकि आप हेल्थ के टर्म्स में जानते हैं कि गवर्नमेंट सिर्फ 1% ऑफ GDP स्पेंड करती है ऑन हेल्थ, ठीक है? उसमें भी सिर्फ प्राइमरी हेल्थ केयर वगैरह रूरल एरियाज में इंप्रूव किए जा रहे हैं, ठीक है? लेकिन जो न्यूट्रिशनल डेप्रिवेशन हो रखा है बच्चों और महिलाओं में, ठीक है, और जो हंगर इनसिक्योरिटी हो रखी है उसको गवर्नमेंट डील नहीं कर रही है, ठीक है? यू कैन सी हाउ माल न्यूट्रिशन इज प्रेवलेंट इन आवर कंट्री, है ना? तो गवर्नमेंट इज नॉट लुकिंग टूवर्ड्स न्यूट्रिशनल एस्पेक्ट ऑफ हेल्थ, ठीक है? उसके बाद ये कहा गया है कि इन्वेस्टमेंट इन एजुकेशन एंड स्किल डेवलपमेंट आर क्रूशियल इन ऑर्डर टू रियलाइज इंडियाज डेमोग्राफिक डिविडेंड. मतलब एजुकेशन और स्किलिंग भी करनी पड़ेगी यूथ की अगर आपको डेमोग्राफिक डिविडेंड यूटिलाइज करना है कंट्री का, ठीक है? अकॉर्डिंग टू UNICEF, ठीक है, यूनिसेफ के अनुमान से यह अंदाजा लगता है कि 47% जो इंडियन यूथ हैं वो लैक करेंगे एजुकेशन एंड स्किल्स फॉर एम्प्लॉयमेंट बाई 2030. मतलब 2030 तक 47% ऐसे युवा होंगे भारत देश के जो कि ना उनके पास इतना स्किल होगा कि इनको किसी जॉब में एम्प्लॉय कर सके हम, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर सके, फाइन. तो ये सारे चैलेंजेस हमने देखे. अब क्या करना है आगे? आपको करना है एविडेंस बेस्ड डिसीजन मेकिंग. एविडेंस बेस्ड डिसीजन मेकिंग मतलब इंडिया के पास जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है कि नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ करंट एंड रिलायबल डाटा ऑन इट्स पॉपुलेशन. पॉपुलेशन वाले टॉपिक पे इंडिया के पास रिलेवेंट और करंट सिचुएशन का डेटा ही नहीं है. सेंसस लास्ट 2011 में हुआ था, अभी तक सेंसस नहीं हुआ है, इसलिए कोई अप्रोप्रिएट और रिलायबल डेटा नहीं है जिससे पॉलिसीज वगैरह बनाई जा सके. आपको पता है कि डेटा बहुत ज्यादा ह्यूज रोल प्ले करते हैं पॉलिसीज को डिजाइन करने में, फाइन. फिर उसके बाद इस चैलेंज को कैसे ओवरकम किया जाता है डेटा वाले को? आप ऐसे ओवरकम कर सकते हो कि आप इन्वेस्ट करो, आप अपने डेटा सिस्टम को मॉडर्नाइज करो, डेटा कलेक्शन पॉइंट्स बनाओ हर कंट्री के हर पार्ट में, ठीक है, उनका मैनेजमेंट के लिए, उनके एनालिसिस के लिए वर्कफोर्स हायर करो, ठीक है, अडॉप्ट डिजिटल टेक्नोलॉजीज, AI का यूज करो ताकि आप डेटा प्रोसेसिंग, ठीक है, डेटा सिक्योरिटी और प्राइवेसी को मेंटेन कर सको, ठीक है, ये सारी प्रैक्टिसेस लाओ अपने, यू नो, इन द कलेक्शन ऑफ डेटा सो दैट यू हैव गुड अमाउंट ऑफ डेटा टू मेक पॉलिसीज, ठीक है. उसके बाद गवर्नमेंट ने कहा है, सॉरी राइटर ने कहा है कि ओपन डेटा इनिशिएटिव एंड ट्रांसपेरेंसी इन डेटा शेयरिंग ऑल्सो शुड बी देयर. अगर आपने गवर्नमेंट ने पॉपुलेशन पे कोई डेटा कलेक्ट किया है, ठीक है, इंडिया लेवल पे, तो उन डेटा को रिसर्चर ऑर्गेनाइजेशन है, पॉलिसी मेकर है, पब्लिक मेकिंग पॉपुलेशन डेटा जो है ना वो इन सबको भी शेयर होना चाहिए, जो प्राइवेट सेक्टर है उन सबको भी शेयर होना चाहिए ताकि वो भी इस डेटा का यूज करके इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज को एक्सप्लॉइट कर सकें, फाइन. और लास्ट में आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन सच एस यूनाइटेड नेशंस, वर्ल्ड बैंक, ठीक है, इन सबसे बेस्ट प्रैक्टिसेस और टेक्निकल एक्सपर्टीज को अडॉप्ट करना है, फाइन. ठीक है, पूरा आर्टिकल क्लियर है, स्टोरी भी क्लियर है आपको, ठीक है, ये हाई पावर्ड कमेटी क्यों बनाई गई, ठीक है. उसके बाद ये हाई पावर्ड कमेटी डाटा वगैरह एनालाइज करके, ठीक है, और इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन उनकी बेस्ट प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करेगी, ठीक है. पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर आपको क्लियर है, ठीक है. प्रेजेंट में क्या हो रहा है, जो टोटल फर्टिलिटी रेट है वो 2.1 से लेके कम हो जाएगा 1.73, इससे क्या होगा, वुमेन विल बियर फ्यूअर चिल्ड्रन, ठीक है, इससे वर्किंग पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, अडल्ट पॉपुलेशन भी, सॉरी एल्डरली पॉपुलेशन भी बढ़ रही है कंट्री में, ठीक है. तो ये डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है ना वर्किंग पॉपुलेशन को जो बढ़ के आएगा, इसको आपको अगर उसका पोटेंशियल फुली यूटिलाइज करना है तो आपको हेल्थ, एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट में इन्वेस्ट करना पड़ेगा, फाइन. उसके बाद एविडेंस बेस्ड डिसीजन मेकिंग के लिए आपको डेटा की जरूरत है जो इंडिया के पास है नहीं, तो आप डेटा इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करिए, और लास्ट में आप कोलैबोरेट करिए वर्ल्ड बैंक, UN से, उनकी टेक्निकल एक्सपर्टीज को लीजिए, फाइन. फाइन, होल आर्टिकल इसके लिए. द नेक्स्ट आर्टिकल इन आवर इंडेक्स इज फ्रॉम इंडियन एक्सप्रेस एक्सप्लेन्ड पेज, ठीक है. दिस आर्टिकल इज व्हाट व्हाइट पेपर सेज एंड डज नॉट सेज, ठीक है. तो बात यह है कि फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने एक व्हाइट पेपर इंडियन इकोनॉमी पे पार्लियामेंट में रखा था थर्सडे को, ठीक है. उस डॉक्यूमेंट में बताया है कि पिछले 10 साल में इकोनॉमिक गवर्नेंस में जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी ना उसके क्या ड्रॉबैक्स थे और BJP गवर्नमेंट के क्या अचीवमेंट्स हैं, ठीक है. अब व्हाइट पेपर होता क्या है? व्हाइट पेपर टिपिकली प्रोवाइड्स इन्फॉर्मेशन अबाउट स्पेसिफिक इश्यूज, ठीक है. एग्जांपल, अगर गवर्नमेंट व्हाइट पेपर इशू करती है ब्लैक मनी पे, तो मतलब ये है कि गवर्नमेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही है टू मेक पीपल अवेयर ऑफ द नेचर एंड स्कोप ऑफ द प्रॉब्लम एंड पॉसिबल वेज टू रिजॉल्व इट, ठीक है.
उसके बाद जो आपने अभी व्हाइट पेपर इशू किया है ना, वो यूपीए गवर्नमेंट के बारे में और एनडीए के बारे में, मतलब बीजेपी कांग्रेस, ठीक है। तो व्हाइट पेपर में गवर्नमेंट ये बोल रही है कि एट द एंड ऑफ 10 ईयर्स आवर गवर्नमेंट रिफ्रेंड फ्रॉम ब्रिंगिंग आउट अ व्हाइट पेपर ऑन द पुअर स्टेट अफेयर्स ऑफ देन, जो 2014 से पहले पुअर स्टेट ऑफ अफेयर्स थे ना इकोनॉमी के, ठीक है, उनको बताने के लिए हमारी गवर्नमेंट रिफ्रेन कर रही थी कि हम व्हाइट पेपर ना लाएं, बट नाउ इट नीड्स टू बी प्रेजेंटेड टू द आम जनता, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है व्हाइट पेपर का? पहला ये ऑब्जेक्टिव है कि इट सीक्स टू इन्फॉर्म एवरीवन ऑफ द नेचर एंड एक्सटेंट ऑफ गवर्नेंस, इकोनॉमिक एंड फिस्कल क्राइसिस ड्यूरिंग द एनडीए गवर्नमेंट, जब उसने 2014 में पावर को संभाला। मतलब ये कहना है कि जब 2014 में पावर में आई बीजेपी गवर्नमेंट, तो उस टाइम क्या क्या दिक्कतें थी देश में इकोनॉमी के टर्म्स में, उन सबको हाईलाइट करना व्हाइट पेपर में का एक मुद्दा ये है। दूसरा मुद्दा क्या है व्हाइट पेपर का? दूसरा मुद्दा ये है कि पॉलिसीज एंड मेजर्स दैट एनडीए, मतलब बीजेपी गवर्नमेंट, टुक टू रिस्टोर द हेल्थ ऑफ इकोनॉमी सिंस 2014, ठीक है, क्या मेजर्स लिए, ठीक है। उसके बाद तीसरा मुद्दा ये है कि इट होप्स टू जनरेट अ वाइडर एंड मोर इन्फॉर्म्ड डिबेट ऑन द पैरामाउंटेंसी, ठीक है, ऑफ नेशनल इंटरेस्ट एंड फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी। मतलब आम जनता का इंटरेस्ट जगाने के लिए इकोनॉमिक गवर्नेंस में कंट्री का एक ये मुद्दा है। चौथा मुद्दा क्या है जो प्राइम मिनिस्टर ने खुद ही कोट किया था कि इट इज फॉर कमिटिंग अवर सेल्फ टू नेशनल डेवलपमेंट, इट शोज कि वी आर कमिटेड टू अवर नेशनल डेवलपमेंट, ठीक है। तो ये जो 58 पेज का व्हाइट पेपर इन्होंने इश्यू किया है, तो ये कहता क्या है? इट सेज इट हैज थ्री मेन पार्ट्स। पहला पार्ट डिस्कस करता है मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन ड्यूरिंग द 10 ईयर्स ऑफ यूपीए रूल, ठीक है, 2004 से 2014 तक की कांग्रेस की गवर्नमेंट में मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन कैसी थी, पहला पार्ट ये डिस्कस करता है। दूसरा पार्ट क्या डिस्कस करता है कि करंट स्टेटस कैसा है गवर्नमेंट का, ठीक है, और जो वेरियस स्कैम्स हुए कांग्रेस की गवर्नमेंट में उसको भी डिस्कस करता है। उसके बाद जो तीसरा पार्ट है ना, वो ये शो करता है कि बीजेपी गवर्नमेंट के आने के बाद बीजेपी गवर्नमेंट ने क्या क्या चेंजेस किए और उससे इकोनॉमी कैसे इंप्रूव हुई, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट जो क्लेम्स है ना व्हाइट पेपर में, वो ये है कि जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी ना, उसने हेल्दी इकोनॉमी इनहेरिट की थी। जब 2004 में वो पावर में आई ना, तो वो एक हेल्दी इकोनॉमी थी, लेकिन उसने नॉन परफॉर्मिंग, 10 साल में इकोनॉमी को नॉन परफॉर्मिंग बना दिया अपने डिसीजंस के कारण, ठीक है। वो क्या डिसीजंस थे? 2008 में फाइनेंशियल क्राइसिस हुई, उसके बावजूद, ठीक है, कांग्रेस गवर्नमेंट माइक्रो इकोनॉमिक फाउंडेशन, जो कि हाई इन्फ्लेशन, हाई फिस्कल डेफिसिट, हाई प्रोपोर्शन ऑफ बैड लोन्स इन द बैंकिंग सिस्टम, इन सबको कंट्रोल में नहीं ला पाई। इससे क्या हुआ? इकोनॉमिक एक्टिविटी डाउन हो गई, ठीक है। मतलब इकोनॉमिक फाइनेंशियल क्राइसिस 2008 के बावजूद गवर्नमेंट कांग्रेस वाली रेकलेसली बोरो करती रही मनी को, ठीक है, और इससे हाई इन्फ्लेशन हो गया, हाई फिस्कल डेफिसिट हो गया, ठीक है। जितना भी मनी बोरो किया कांग्रेस की गवर्नमेंट ने, उसका ना तो डेट फंड्स रेस्ड वर नॉट यूज्ड वेरी प्रोडक्टिवली, मतलब उनका अनप्रोडक्टिवली यूज भी किया, ठीक है। उसके बाद हेल्थ एक्सपेंडिचर पे बहुत ही कम ज़्यादा स्पेंड किया है, डिफेंस जो प्रिपेयरनेस थी वो खराब हो गई बाई पॉलिसी पैरालिसिस। 2012 में तो ऐसी कंडीशन हो गई थी कि जो इक्विपमेंट एंड एनिमेशन है, एम्यूनेशन, उनकी शॉर्टेज तक पड़ गई थी, फाइन। तो ये सब क्लियर है आपको, ठीक है। फिर उसके बाद एनडीए गवर्नमेंट आने के बाद बहुत अच्छी चीज़ें चेंजेस हुई हैं, स्ट्रक्चरल चेंजेस हुई, कौन कौन सी जीएसटी आ गया, इंसॉल्वेंसी बैंकरप्सी कोड आ गया, ठीक है, आईबीसी आ गया। उसके बाद इकोनॉमी को बिजनेस फ्रेंडली बनाने के लिए लेबर लॉस, ठीक है, उनको भी रेशनलाइज किया गया है, ठीक है। पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे होते हैं, उसने बताया कि अनएम्प्लॉयमेंट सबसे ज़्यादा था, अब सबसे कम हो गया 2017-18 में, ठीक है, फाइन। तो इट्स बेसिकली अ पॉलिटिकल आर्टिकल, नो नीड टू रिमेंबर, बस मैंने जिस्ट दे दिया आपको कि ये व्हाइट पेपर क्या होता है, ठीक है, और व्हाइट पेपर में क्या एक्सप्लेन किया गया, फाइन। तो ठीक है, वी आर डन विद टुडेज डिस्कशन। आई होप यू हैव एंजॉयड इट, ठीक है। सो गाइज, थैंक यू सो मच।